दोस्तों ये तरबूज वाला जैसे ही एक तरबूज को काटता है तभी ये नीचे छुपा इसका आदमी कटे हुए तरबूज पर लाल रंग का स्प्रे मार कर तरबूज को पेंट कर देता है। तभी ये कस्टमर कटे हुए तरबूज को देखकर कहता है, अरे भाई इतना लाल तरबूज तो मैंने जिंदगी में कभी नहीं देखा। तब ये दुकानदार कहता है, मेरे तरबूज इस एरिया के सबसे अच्छे तरबूज हैं। तब ये लड़का इससे शॉपर में 2 तरबूज पैक करा के यहाँ से चला जाता है। तब ये हरामी दुकानदार कहता, आज तो मैंने इस लड़के को अच्छा चूना लगाया। इधर ये लड़का अपने दोस्त के पास जाकर कहता है, अरे भाई अपने मार्केट में सबसे अच्छे तरबूज आए हैं। तब ये आदमी कहता है, यार भाई मैंने अभी तक जो तरबूज खरीदे हैं वो सब कच्चे ही निकले हैं। तब ये लड़का कहता है, एक बार तुम उस ठेले पर जाओ और तरबूज खरीद कर लाओ। तब ये आदमी तुरंत इसी ठेले पर आ जाता है और इस ठेले के सारे तरबूज खरीद कर यहाँ से चला जाता है। तब ये हरामी दुकानदार अपने नौकर से कहता है, अरे यार हमने इस एरिया में सबको अच्छा खासा चूना लगा दिया है, इसलिए अब हमें यहाँ से निकलना चाहिए। दोस्तों अब आगे जो हुआ उससे पहले तिरंगे से प्यार करने वाले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।